कभी नोटिस किया है छींकते ही आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? नहीं, ये कोई ड्रामा नहीं है, ये दिमाग की सेफ्टी प्रोग्रामिंग है। जब आप छींकते हो आपकी छाती, गला और मुंह के मसल्स तेजी से कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। तो दिमाग कहता है भाई आंखें बंद रख, वरना प्रेशर से कुछ उड़ न जाए। इसलिए छींक के साथ आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं बाय डिफॉल्ट। ऐसे ही और भी अतरंगी फैक्ट्स चाहिए तो फॉलो करो अभी।